लाला से मेरी प्रीत न छूटेगी गोपाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी गोपाला से। चाहे घर में रुकाओ चाहे ताला भी लगाओ, चाहे घर में रुकाओ चाहे ताला भी लगाओ, चाहे घर में रुकाओ चाहे ताला भी लगाओ। क्या प्रेम भी रुकता है कोई ताला से, क्या प्रेम भी रुका है कोई ताला से, क्या प्रेम भी रुकता है कोई ताला से, क्या प्रेम भी रुका है कोई ताला से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से। चाहे सासू से केवाओ चाहे ससुरा से केवाओ, चाहे सासू से केवाओ चाहे ससुरा से केवाओ। चाहे मार भी पिटा दो कोई बलवा से, चाहे मार भी पिटा दो कोई बलवा से, चाहे मार भी पिटा दो कोई बलवा से, चाहे मार भी पिटा दो कोई बलवा से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से। नंद लाला से ब्रजबाला से, नंद लाला से ब्रजबाला से, नंद लाला से गोपाला से, नंद लाला से गोपाला से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंद लाला से।
पालानी पड़ा है ब्रजबाला से, अभी पालानी पड़ा है ब्रजबाला से, अभी पालानी पड़ा है ब्रजबाला से, अभी पालानी पड़ा है ब्रजबाला से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से। चाहे जाति से भगाओ, चाहे हाथी से कुचाओ, चाहे जाति से भगाओ, चाहे हाथी से कुचाओ, चाहे जाति से भगाओ, चाहे हाथी से कुचाओ, चाहे जाति से भगाओ। चाहे जहर भी पिलाओ कोई प्यारा से, चाहे जहर भी पिलाओ कोई प्यारा से, चाहे जहर भी पिलाओ कोई प्यारा से, चाहे जहर भी पिलाओ कोई प्यारा से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी गोपाला से, मेरी प्रीत न छूटेगी गोपाला से, गोपाला से नंदलाला से, गोपाला से नंदलाला से, गोपाला से नंदलाला से, गोपाला से नंदलाला से। मेरी प्रीत न छूटेगी नंदलाला से, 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 नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाला से, नंदलाला से गोपाल कृष्ण भगवान की जय, रास बिहारी सरकार की जय। ऐसी पक्की प्रीति भगवान में हो जाए, चाहे सासू से केवा हो, चाहे ससुरा से केवा, कुछ भी करो, और चाहे मार भी पिटा दे कोई बलमा से, पर मेरी प्रीत ना छूटे। अब मैं भगवान को क्यों, केवल ठाकुर जी हमारे अपने हैं। आज मेरा ऐसा अवसर आया है, बोले अब नहीं छोड़ूंगी। एक गोपी को उसके पति ने जैसे कक्ष में बंद किया, गोपी कहती स्वामी आपको प्रीत मेरी इस देह से है, आपको प्रीत मेरी इस देह से है, इसलिए है ना कि देह आपको चाहिए तो देह तो आप छोड़ दो। उसी क्षण उसने दशम द्वार के रंध्र को रोका है, प्राण रंध्र रोके और प्राणों का विसर्जन कर दिया और अपने देह को छोड़कर भगवान की लीला में निमग्न। क्योंकि भैया जब इतना विश्वास परिपक्व हो जाता है कि भगवान हमारे हैं और हम भगवान के, तो भगवान खुद कृपा करें। हमारे हैं श्री गुरुदेव, हमें किस बात
न खाने की, न पीने की, न मरने की, न जीने की, मेरे गुरुदेव को रहती मेरी हर बात की चिंता। भगवान हमारे हैं, सदगुरु हमारे हैं, संत हमारे हैं, किस बात की? प्राणनाथ जैसे ही ठाकुर जी ने बांसुरी बजाई, ब्रिज की गोपांगना जैसे जय के निकट आई, ठाकुर जी बांसुरी बजाना बंद हो गए। क्यों बंद हो गए? प्राणनाथ ठाकुर जी कहे, तुम्हें यहाँ इतनी अर्धरात्रि में किसने बुलाया? भगवान। अब देखो ऐसे हैं, पहले तो बुला रहे हैं और फिर बुलाने के बाद पूछ रहे हैं तुम्हें किसने बुलाया? इतनी घनघोर रात्रि में किसी नारी को यत्र तत्र नहीं जाना चाहिए, आप कहां आ गई? और सखियां मुस्कुराती कि वाह प्रभु आपकी लीला विधि है। पहले खुद बांसुरी बजाकर बुलाते हो और बुलाने के बाद कहते हो किसने बुलाया? पहले खुद ने बुला लिया, आप कह रहे किसने? ठाकुर जी वेदांत का सूत्र देने लगे, बोले नारी का परम धर्म पति की सेवा है। जाओ अपने पति के चरण कमलों की सेवा करो, उनका स्मरण करो और अपने गृहस्थ आश्रम को धन्य बनाओ। क्योंकि महाराज जी घर कितना अच्छा क्यों ना बन जाए, सुंदर बन जाए, अच्छा बंगला बना जाए, ईंट और गारे से वह घर घर नहीं बनता। जब नारी अपनी भावनाओं से उसको सजाती है,